Hello everyone, my name is Vishal Verma. I have completed my graduation from BHU in Geography Honours and my post-graduation from JNU in Development and Labour Studies. In today's lecture, we are going to discuss Chapter 8, Composition and Structure of Atmosphere, which belongs from Class 11th NCERT, Fundamentals of Physical Geography. Approach to teach will be, first I will discuss the origin of the topic, then I will discuss the important keywords, then I will explain the concepts using necessary examples, flowcharts and diagrams. After that, I will summarize the concept and then we will practice the questions. You can download the PDF of this lecture from the link available in the description box. And I really appreciate the initiative taken by DKT team to help school students in this pandemic time. So let's start with a fresh smile and positiveness. So our chapter belongs from Unit 4, Climate. This is the approach we are going to follow. So, the first keyword is atmosphere. What is atmosphere? हम atmosphere कहते किसे हैं? तो जो gases का बहुत बड़ा सा envelope होता है, a vast gaseous envelope of air and suspended particles that surrounds the earth, मतलब earth को जो एक बहुत बड़ा सा air का envelope surround करता है, उसको घेरा बनाता है, उसी को हम atmosphere कहते हैं. And the components of atmosphere are derived from chemical and biochemical reactions happening on earth. This atmosphere has four layers. First one is troposphere, second is stratosphere, third one is mesosphere and fourth one is thermosphere, after that exosphere comes. Now the second keyword is atmospheric stability and instability. Atmospheric stability मतलब कि जब atmosphere stable condition में होता है, ये तभी होगा जब उसमें कम से कम variation हो. So the less variability in the atmosphere or in the weather with respect to space, time and distance, we call it atmospheric stability. अब atmospheric stability हमेशा ही vertical movement को oppose करता है, like air masses और parcel of air ऊपर नहीं जा सकते जब atmosphere stable conditions में होगा. लेकिन atmospheric instability में same चीज़ reverse हो जाती है, इसमें बहुत ज़्यादा variability होती है weather में with respect to time, distance and space, मतलब एक जगह से दूसरे जगह या time change होता है तब भी या डिस्टेंस चेंज होता है तब भी. और एटमॉस्फेरिक इनस्टेबिलिटी हमेशा ही वर्टिकल मूवमेंट को प्रमोट करता है, लाइक स्टॉर्म आ सकता है, एयर मासेस बहुत हाई स्पीड से ऊपर जाएंगे. देन नेक्स्ट कीवर्ड इज अल्ट्रावायलेट रेस, वी आल्सो कॉल इट यूवी रेस. यूवी रेस जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एक पार्ट है जिसकी वेवलेंथ हमेशा 0.5 नैनोमीटर से 400 नैनोमीटर 400 नैनोमीटर के बीच में होती है. और ये यूवी रेस विजिबल रेज और एक्स रेज के बीच में लाई करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज स्पेक्ट्रम में. देन वी हैव द फिफ्थ कीवर्ड हाइग्रोस्कोपिक. हाइग्रोस्कोपिक मतलब कोई भी मटेरियल जो वाटर के एब्जॉर्ब करे, लाइक कॉटन, उसको हाइग्रोस्कोपिक कह सकते हैं क्योंकि वो वाटर एब्जॉर्ब करता है. तो एयर में भी ऐसा ही होता है, बहुत सारे पार्टिकल्स ऐसे होते हैं जो वाटर एब्जॉर्ब करते हैं. तो सब्सटेंसेज दैट हैव एबिलिटी टू एब्जॉर्ब वाटर and therefore accelerate condensation process, ये condensation process को बढ़ावा देते हैं, वही hygroscopic materials कहलाते हैं. The next one is convection. Convection में क्या होता है, जब भी density difference होगा तभी convection की process occur करती है. So और हमेशा ही इसमें heat का transfer होता है, heat का transfer होगा और density का difference होगा तभी convection होता है. तो transfer of heat, heat is also a form of energy, so we can call it heat energy. So transfer of heat energy by mass motion in vertical manner due to density difference. Like air में क्या होता है, जब air नीचे से ऊपर जाती है due to warming, क्योंकि नीचे से गर्म होती है air, इसीलिए ऊपर जाती है. तो ये भी convection के कारण ही होता है. और इस पूरे process को हम एक term में बोले तो ये convective uplift of air कहलाता है. The next is air current. Air current जब भी एक एयर, पूरे पार्सल ऑफ एयर बहुत हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाता है तो उसको विंड कहते हैं, और इसी को हम एयर करंट भी कहते हैं. तो एयर विच ब्लोज फ्रॉम एरिया ऑफ हाई प्रेशर टू एरिया ऑफ लो प्रेशर, वी कॉल इट एयर करंट. द नेक्स्ट वन इज ओजोन लेयर. ओजोन लेयर जैसे हमारी चार लेयर जो होती हैं, ट्रोपो, स्ट्रेटो, मेजो, थर्मो, और आफ्टर द ऊपर थर्मो के ऊपर एक्सोस्फेयर.
वो भी उस थर्मोस्फेयर के ही पार्ट में आता है। तो ओजोन लेयर जो होता है वो स्ट्रेटोस्फेयर से बिलोंग करता है और ये 10 किलोमीटर की हाइट पर पाया जाता है, और ये हमेशा ये जो सन से यूवी रेज आती हैं उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, ताकि हमारे अर्थ पे जो यूवी रेडिएशन है वो डायरेक्टली ना पड़ सके, ताकि जो भी एनिमल्स और लिविंग बींग्स रहते हैं उन्हें स्किन कैंसर या और भी डिजीजेज ना हो। और क्योंकि ओजोन लेयर में बहुत हाई कंसनट्रेशन ऑफ ओजोन होता है जो कि एब्जॉर्ब करता है सन रेज से आने वाली रेडिएशंस को। देन एक बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है डीगैसिंग या डीगैसिफिकेशन। तो किसी भी लिक्विड से या किसी भी एक्वा सॉल्यूशन से जब गैसेस हम निकाल लेते हैं उसी को हम सिंपल वर्ड्स में डीगैसिफिकेशन कहते हैं। तो जब हमारी अर्थ का जन्म हुआ था तब भी ऐसा ही हुआ था, गैसिफिकेशन के कारण ही फिर बहुत सारे गैसेस बाहर निकले। जब बहुत सारी रेन हुई फिर क्लाउड फॉर्मेशन हुआ, तो बहुत सारे कार्बन डाइऑक्साइड ओशियन में चला गया, उसके बाद ऑक्सीजन आया क्योंकि ढेर सारे इवोल्यूशन ऑफ ग्रीन प्लांट्स एंड हैबिटेट्स हुए जिसके कारण ऑक्सीजन आया फिर अर्थ पे, फिर तब हमारे एटमॉस्फेयर जो है वो हैबिटेबल बना। फिर उसके बाद है वेदर और क्लाइमेट। हम बहुत नॉर्मल सी चीज़ें हम हमेशा वेदर वेदर सुनते रहते हैं, वेदर फोरकास्ट भी करते हैं, क्लाइमेट फोरकास्ट इतना इजी नहीं है करना। तो वेदर और क्लाइमेट में क्या डिफरेंस है हम ये देखने वाले हैं। वेदर जो होता है वो हमेशा शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, लाइक कुछ घंटे से लेके कुछ दिनों तक, लेकिन क्लाइमेट हमेशा जो है वो बहुत लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, लाइक 30 ईयर्स या उससे भी ज़्यादा। जैसे हम हमेशा इंडियन क्लाइमेट की बात करते हैं, इंडियन वेदर की बात नहीं करते हैं। तो इंडिया में भी बहुत सारे जो रीजन्स होंगे वहाँ का वेदर डिफरेंट डिफरेंट होगा, लाइक लद्दाख में जो वेदर होगा ज़रूरी नहीं है वही वेदर केरला में भी हो या राजस्थान में भी हो। तो वेदर का डिफरेंस हमेशा ही आता है एक और हम वेदर हमेशा ही शॉर्ट टाइम के लिए भी होता है, लेकिन क्लाइमेट हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए होता है। अब वेदर की जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स है वो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और प्रेसिपिटेशन है, जो कि इसको मेज़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं कि वेदर कैसा होगा। लेकिन क्लाइमेट में हमेशा हम एक्सट्रीम चीज़ें लेते हैं, मतलब मैक्सिमम कितना जा सकता है, मिनिमम कितना जा सकता है, या फिर एवरेज लेते हैं, तो वो हम क्लाइमेट में काउंट करते हैं। और वेदर जो है वो मेट्रोलॉजिस्ट मेज़र करते हैं, जबकि क्लाइमेट जो है वो ज्योग्राफर्स मेज़र करते हैं। सो इस चैप्टर में हमारा मेन जो 3-4 कॉन्सेप्ट है वो यही है, ओरिजिन ऑफ एटमॉस्फेयर क्या है, फिर गैस हाइपोथेसिस क्या था वो भी हम देखेंगे, फिर कंपोजिशन क्या है एटमॉस्फेयर का, और स्ट्रक्चर क्या है, लाइक एक पेन छोटी सी होती है उसका कंपोजिशन भी अलग होता है, स्ट्रक्चर मान लीजिए वो सिलेंड्रिकल शेप में है, कंपोजिशन होगा उसमें प्लास्टिक यूज़ हुआ है, उसमें ग्लू भी ऊपर जब इंक भरते हो वहाँ ग्लू डालते हैं, फिर पेन टिप जो होता है वो मेटल का होता है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें यूज़ होती है। इसी तरह एटमॉस्फेयर का भी अपना कंपोजिशन है। फिर इंट्रोडक्शन में हम ये देख रहे हैं मतलब हमें एटमॉस्फेयर पढ़ना क्यों ज़रूरी है। तो एटमॉस्फेयर हमें पढ़ना इसीलिए ज़रूरी है ताकि हम आने वाले क्लाइमेट को और वेदर कंडीशंस को समझ सकें। जब हम किसी चीज़ के बारे में जानते रहेंगे तभी हम उस पर एक्शंस ले सकते हैं, उसकी प्लानिंग कर सकते हैं, उसके लिए फोरकास्ट कर सकते हैं, जब हमें उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स पता होंगे। इसीलिए हमें एटमॉस्फेयर के लिए भी जानना ज़रूरी है। और एटमॉस्फेयर क्या करता है, एटमॉस्फेयर जो है वो वेदर कंडीशंस, एक्सटर्नल वेदर कंडीशंस होती है, लाइक अर्थ है, अर्थ का एक अपना एटमॉस्फेयर है, इसी तरह सोलर सिस्टम में बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, उससे हमें एटमॉस्फेयर बचाता है, लाइक सन रेडिएशन जो आती है उससे भी हमें एटमॉस्फेयर बचाता है। जैसे ओजोन लेयर लाई करता है स्ट्रेटोस्फेयर में और एटमॉस्फेयर का ही वो पार्ट है, तो इस वो एक प्रोटेक्टिव एजेंट काम करता है, और ये यही एटमॉस्फेयर हमारे अर्थ पे लाइफ सस्टेन करने के लिए भी हेल्प करता है। फिर ओरिजिन ऑफ एटमॉस्फेयर कैसे हुआ। अब अर्थ जो है वो इनर प्लैनेट में है, जैसे इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट होते हैं, मार्स, अर्थ, वेनस और मरकरी, ये हमारे इनर प्लैनेट्स हुए। फिर जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून आउटर प्लैनेट हुए। अर्थ जो है वो बहुत स्मॉल साइज का इनर प्लैनेट है, और जो अभी का एटमॉस्फेयर है अर्थ का वो सेकेंडरी एटमॉस्फेयर है, प्राइमरी एटमॉस्फेयर ऐसा नहीं था, तभी तो डीगैसिफिकेशन से फिर ये सेकेंडरी और कभी कभी हम इसे टर्सरी एटमॉस्फेयर भी कह देते हैं। जो डीगैसिफिकेशन हुआ था वॉल्केनिक इरप्शंस हुए, फिर इन सब से इन सब का रिजल्ट है प्रेजेंट एटमॉस्फेयर, ये सेकेंडरी स्टेज का है। फिर उसके बाद गैस हाइपोथेसिस क्या कहता है ओरिजिन ऑफ एटमॉस्फेयर के, वो ये कहता है कि जो बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं, और जिस भी सराउंडिंग में रहते हैं वहाँ के इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से भी एक सिनर्जी फॉर्म करते हैं, और एक
कॉम्प्लेक्स सिस्टम बनाते हैं जो सेल्फ रेगुलेट कर सके. तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स इंटरैक्टिंग विद देयर इनऑर्गेनिक सराउंडिंग टू फॉर्म ए सिनर्जिक एंड सेल्फ रेगुलेटिंग कॉम्प्लेक्स सिस्टम. यही गैस हाइपोथेसिस है. और ये क्या करता है, ये अर्थ पे लाइफ प्रमोट करने के लिए हेल्प करता है. इसीलिए हम अर्थ को बोलते हैं कि ये सेल्फ रेगुलेटिंग कॉम्प्लेक्स सिस्टम है. अर्थ हमेशा से ही खुद को रेगुलेट करती है, खुद को ही बैलेंस करती है. ये गाइस हाइपोथेसिस का ही एक पार्ट है. और ये अर्थ क्या है, अर्थ चार मेनली हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर और पेडोस्फीयर, इन सब का एक कलेक्शन है. एटमॉस्फेयर में भी हमारे चार पार्ट है जो अभी हमने बताया था, ट्रोपो, स्ट्रेटो, मेजो और थर्मो. फिर आता है कंपोजिशन. लाइक कंपोजिशन क्या होगा एटमॉस्फेयर का, एटमॉस्फेयर किन किन चीज़ों से बना है. किसी भी चीज़ का तो कुछ कंपोजिशन होता है, क्या क्या चीज़ें उसमें डाली गई हैं, किन चीज़ों से वो बना है. उसी तरह एटमॉस्फेयर किन चीज़ों से बना है, इसमें प्राइमरी चीज़ें हैं, सेकेंडरी हैं और वेरिएबल हैं. प्राइमरी जो है वो नाइट्रोजन गैस है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, आर्गन गैस है. फिर सेकेंडरी है नियॉन, हीलियम, क्रिप्टॉन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब जो है वो सेकेंडरी है. फिर उसके बाद वेरिएबल, क्या क्या चीज़ें वेरिएबल हो सकती हैं, लाइक वाटर वेपर, डस्ट पार्टिकल, इसको हम एरोसॉल्स भी बोलते हैं, और ओजोन, ये हमेशा से ही वेरिएबल होगा. फिर उसके बाद नाइट्रोजन जो प्राइमरी है वो क्या हो, वो कहाँ से आता है. नाइट्रोजन जो है वो डीगैसिफिकेशन से आता है, जो इग्नियस रॉक्स के वेदरिंग से आता है. इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हमारा बहुत रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, स्मोक वगैरह, उससे नाइट्रोजन गैसेस आते हैं. फर्टिलाइजर से आते हैं, ये इसके सोर्स हैं. अब रोल क्या है नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन जो है वो शॉर्ट वेवलेंथ रेडिएशन जो होती है थर्मोस्फीयर में, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और आयोनाइज फॉर्म में हो जाता है, और इम्पैक्ट ऑफ ऑक्सीजन को भी कंट्रोल करता है. फिर सेकेंड है ऑक्सीजन. ऑक्सीजन कहाँ से आता है, ये फोटोसिंथेसिस जो भी हमारे प्लांट्स करते हैं वहाँ से आता है, और डीगैसिफिकेशन से भी ऑक्सीजन आता है. अब रोल क्या है ऑक्सीजन का, रोल ये है कि ये शॉर्ट वेव रेडिएशन स्ट्रेटोस्फीयर में जो होती है उनको एब्जॉर्ब कर लेता है और टेम्परेचर को भी बढ़ाता है, और ये सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन करता है. मतलब हर चीज़ को नहीं एब्जॉर्ब करेगा, बहुत सेलेक्टिव चीज़ों को ही एब्जॉर्ब करता है ऑक्सीजन. फिर है ओजोन. ओजोन हमेशा से ही नेचुरली बनता है. इसमें हम चैपमैन कोफिशियंट, एक चैपमैन सर चैपमैन थे, उन्होंने ही इसके बारे में बताया था. और इसका फॉर्मेशन जो होता है वो यूवी रेडिएशन और O2 मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उसी से ओजोन बनता है, उसी से फिर O3 मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. O2 प्लस सिंगल O मिलके O3 मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. अब रोल क्या है, ये यूवी रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है और सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन करता है एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की तरह से. फिर है नेक्स्ट कार्बन डाइऑक्साइड. कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आता है, वो भी डीगैसिफिकेशन से ही आता है, और वेदरिंग ऑफ इग्नियस रॉक्स, मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स, रिलीज फ्रॉम ओशियंस, सॉयल, लिविंग बींग्स एंड बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, इन सब से कुछ भी हम जलाते हैं उससे भी कार्बन डाइऑक्साइड आता है. अब रोल क्या है, रोल ये है कि ये मॉडरेटर का काम करता है एटमॉस्फेयर में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मॉडरेटर के थ्रू, और इम्पॉर्टेंट एक ग्रीन हाउस गैस भी है ये, और यही इसी के वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट भी होता है. कार्बन डाइऑक्साइड ये भी है, ये इनकमिंग सोलर रेडिएशन को ट्रांसपेरेंटली पास कर देता है, और टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जो जाती हैं वो वापस उसको एब्जॉर्ब कर लेता है. फिर नेक्स्ट है वाटर वेपर. वाटर वेपर जो है वो भी डीगैसिफिकेशन से ही आते हैं, और ये हाइड्रोलॉजिकल साइकिल्स में सर्कुलेट होते रहते हैं, और जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ता है, हाइट बढ़ती जाती है अर्थ सरफेस से, वैसे वैसे वाटर वेपर की अमाउंट कम होती जाती है. लाइक वार्म और वेट ट्रॉपिक रीजन्स जो है वहाँ पे 4% ऑफ एयर बाई वॉल्यूम पाया जाता है, लेकिन ड्राई और कोल्ड एरियाज़ में लेस देन 1% वाटर वेपर होते हैं. अब रोल क्या है, रोल इसका ये है कि ये वेदर फेनोमेनन जितने भी होते हैं उसमें वाटर वेपर का बहुत बड़ा रोल होता है. वाटर वेपर ना रहे तो फिर प्रेसिपिटेशन भी नहीं हो सकती है, और ये हीट को लेटेंट फॉर्म में कैरी करता है, और जो भी सोलर रेडिएशन या इंसोलेशन होती है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है अर्थ से जो भी होती हैं, लाइक रेडिएशन जो अर्थ से होती है, नॉट सोलर रेडिएशन, तो इंसुलेशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, और स्टेबिलिटी और इनस्टेबिलिटी जो होती है एटमॉस्फेयर में उसको भी कंट्रोल करता है.
फिर है एरोसॉल्स। एरोसॉल्स जो है वो वॉल्केनिज्म से आते हैं, लाइक जो भी एश डस्ट या डस्टी पार्टिकल्स या कॉस्मिक डस्ट ये सब होते हैं वो सब उसी के थ्रू एरोसॉल्स बनते हैं और ये विंड से ट्रांसपोर्ट होते हैं। फिर उसके बाद ये हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई की तरह काम करते हैं, दैट मीन्स ये वाटर एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एंड कन्वेक्शनल एयर करेंट जो होती हैं उसके थ्रू ये ग्रेटर हाइट पे ट्रेवल करते हैं एरोसॉल्स जो भी होते हैं। फिर रोल क्या है एरोसॉल का? एरोसॉल जो है वो वेदर फेनोमेना में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और अर्थ का एल्बिडो डैट मीन्स कितना सोलर रेडिएशन आ रहा है और वापस कितना इंसुलेशन जा रहा है उसको कंट्रोल करते हैं एरोसॉल्स, क्योंकि ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं बहुत सारे रेडिएशंस और हीट। अब जो एरोसॉल्स में साइज ऑफ पार्टिकल वो ज़्यादा होगा वेवलेंथ ऑफ रेडिएशन से, तो इससे रिफ्लेक्शन होगा, मतलब लाइट रिफ्लेक्ट होके चली जाएगी। लेकिन अगर साइज ऑफ पार्टिकल कम होगा तो स्कैटरिंग होगी, उसके वजह से कलर ऑफ स्काई हमें दिखता है डिफरेंट कलर्स। फिर ये कंपोजिशन है लाइक 78% हमारा नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, और जो बचता हमारा है उसमें से 1% आर्गन है, अदर गैसेस 0.04% है, वाटर वेपर भी 0.4% है, और कार्बन डाइऑक्साइड 0.04% है, और नियॉन जो है वो 0.001% है। तो ये कंपोजिशन है, क्रक्स है पूरे कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर का। फिर आता है हमारा स्ट्रक्चर क्या है एटमॉस्फेयर का, हमारा एटमॉस्फेयर दिखता कैसा है, जैसे बॉडी का स्ट्रक्चर होता है किसी भी नॉन लिविंग थिंग्स का या लिविंग थिंग्स का स्ट्रक्चर होता है, वैसे ही हमारे एटमॉस्फेयर का भी स्ट्रक्चर है। अब इसमें जो है एटमॉस्फेयर लेयर से बना हुआ है, बहुत सारी लेयर से, जिसकी डिफरेंट डेंसिटी होती है और डिफरेंट टेम्परेचर होता है इन सारी लेयर्स का। फिर इसकी डेंसिटी जो है वो जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है वैसे वैसे डेंसिटी भी बढ़ती जाती है, और इसमें मेनली 5 डिविजन्स हैं एज पर टेम्परेचर कंडीशंस, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर एंड एक्सोस्फेयर। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इस पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम है ये। अगर आपको ये समझ आ गया तो समझ लीजिए ये चैप्टर 90% चैप्टर समझ आ गया। एक्स एक्सिस पे हम टेम्परेचर ड्रॉ करते हैं और वाई एक्सिस पे अगर हम हाइट ड्रॉ करते हैं तो सी लेवल जो है 8848, उसके बाद हम देखते हैं कि ट्रोपोस्फेयर आता है, फिर उसके बाद जहाँ पे ट्रोपोस्फेयर ख़त्म होता है उसके बाद ट्रोपोपॉज आता है, और इन ट्रोपोपॉज और अर्थ सरफेस के बीच में हम पैराशूट जंप करते हैं या कॉमर्शियल एयरक्राफ्ट ट्रेवल करते हैं, और प्लेनेटरी बाउंड्री भी होती है। फिर उसके बाद ट्रोपोपॉज के बाद शुरू होता है स्ट्रेटोस्फेयर, जहाँ पे स्ट्रेटोस्फेयर ख़त्म होगा उसको हम स्ट्रेटोपॉज बोलेंगे, फिर उसके बाद मेजोस्फेयर शुरू होगा, जहाँ पे मेजोस्फेयर ख़त्म होगा उसको हम मेजोपॉज बोलेंगे, फिर जहाँ पे थर्मोस्फेयर के बाद एक्सोस्फेयर शुरू हो जाता है, देयर इज नथिंग वी कॉल इट एज थर्मोपॉज। अब एक्सोस्फेयर में हमारे स्पेस क्राफ्ट ट्रेवल करते हैं, सैटेलाइट्स होती हैं, और जो रेडियो सोनेड होते हैं वो स्ट्रेटोस्फेयर में आते हैं, सुपरसोनिक प्लेन्स जो होते हैं वो स्ट्रेटोस्फेयर में आते हैं, लेकिन कॉमर्शियल एयरक्राफ्ट जो है वो ट्रोपोस्फेयर या फिर स्ट्रेटोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर से शुरू होकर मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्ट्रेटोस्फेयर तक ही जाते हैं। फिर राइट साइड में हमने दिखाया है पोलर लाइट्स कहाँ कहाँ होती है, मेटराइड्स कब फॉल, किस लेयर से फॉल होते हैं, और लास्ट में हमारा माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर की हाइट पे। अब इस डायग्राम को और हम सिंपल वे में देखें तो यहाँ पे राइट एक्स एक्सिस पे हमने टेम्परेचर ड्रॉ किया है और वाई एक्सिस पे हमने हाइट एल्टीट्यूड ड्रॉ किया है, तो हमारा ट्रोपोस्फेयर आता है, फिर ट्रोपोपॉज आता है, फिर उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर आता है, फिर स्ट्रेटोपॉज आता है, फिर मेजोस्फेयर, मेजोपॉज, थर्मोस्फेयर, फिर एक्सोस्फेयर हमारा शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि टेम्परेचर कैसे घटता जा रहा है, अगर यहाँ 20 से थोड़ा इधर 19 है, फिर उसके बाद घटता जा रहा है, फिर थोड़े ऊपर कांस्टेंट जा रहा है, फिर उसके बाद बढ़ता जा रहा है, फिर उसके बाद थोड़ा दूर कांस्टेंट, फिर उसके बाद घटता जा रहा है, फिर बढ़ता ही जाता है टेम्परेचर। तो अब हम इसको वन बाई वन देखेंगे ट्रोपोस्फेयर में क्या होता है। ट्रोपोस्फेयर जो है वो सबसे लोएस्ट हाइट पर है, वो ट्रोपोस्फेयर है। इसकी एवरेज हाइट हम 13 किलोमीटर लेते हैं, जो पोल्स पे 8 किलोमीटर होती है लेकिन इक्वेटर पे 18 किलोमीटर। ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारा अर्थ जो है वो जियोइड शेप में है, इसलिए ऐसा है। अगर वो पूरा स्क्वायर शेप में रहता तो हमारा ऐसा नहीं आता, क्योंकि वो जियोइड शेप में है इसलिए हम ये 8 किलोमीटर और 18 किलोमीटर आ रहा है।
और ये थिकनेस मोर थिकनेस बिकॉज हीट इज ट्रांसपोर्टेड टू ग्रेट हाइट बाई स्ट्रॉन्ग कन्वेक्शन करेंट्स। अब ट्रोपोस्फेयर में टेम्परेचर जो है वो 6.5 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर घटता चढ़ता है जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं। 1 किलोमीटर जाएंगे तो 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर घट जाएगा, जैसे कि हम यहाँ पे पीछे इस वाले डायग्राम में हमने देखा था। ये ट्रोपोस्फेयर में इधर हम देख सकते हैं कि इधर जैसे ही जा रहे हैं हम तो हमारा टेम्परेचर घटता जा रहा है, फिर ऊपर जाने पे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, फिर उसके बाद घटता जाता है टेम्परेचर, फिर बढ़ता जाता है। अब जो घट रहा है वो किस रेट से घट रहा है, तो वो 6.5 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर की रेट से घट रहा है, वही हमने यहाँ पर लिखा है। फिर एटमॉस्फेयर जो है वो हमेशा नीचे से हीट होता है और इसमें बहुत सारी लेयर्स होती हैं, उसी का ये एक पार्ट है ट्रोपोस्फेयर। अब डेंसिटी डिक्रीजेज ड्यू टू लेसर कोलिजन डेंसिटी, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं कोलिजन कम कम होता जाता है, इसीलिए क्योंकि गैस मतलब टेम्परेचर बढ़ता है तो सबके पास एनर्जी है, सब दूर दूर चले जाते हैं और कोलिजन की वजह से कम वर्क करते हैं मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स जो भी होते हैं। अब ट्रोपोस्फीयर में ही हमारे मोस्ट ऑफ द जो भी वेदर फेनोमेना होते हैं वो ट्रोपोस्फीयर में ही होते हैं, और इसी में बहुत सारी बायोलॉजिकल एक्टिविटी जो भी होती हैं, केमिकल या बायोकेमिकल रिएक्शन, वो ट्रोपोस्फीयर में ही होते हैं। ट्रोपोपॉज क्या होता है, जब ट्रोपोस्फीयर और स्ट्रेटोस्फीयर के बीच में ट्रोपोपॉज आता है जो फॉर्म्स ऑल अपवर्ड कन्वेक्शन करेंट, बियॉन्ड ट्रोपोपॉज बायोन्सी इज नॉट फाउंड। जब ट्रोपोपॉज ख़त्म हो जाता है दैट मीन्स एयर नहीं बाउंस होती है और उसके बाद टेम्परेचर बढ़ता जाता है। फिर उसके बाद हमारा आता है स्ट्रेटोस्फीयर। तो ट्रोपोस्फीयर जो होता है उसके बाद ट्रोपोपॉज आता है, उसके बाद स्ट्रेटोपॉज आता है, स्ट्रेटोस्फीयर उसके बाद स्ट्रेटोपॉज। स्ट्रेटोस्फीयर ट्रोपोपॉज के ऊपर होता है, वो एक्सटेंड्स अप टू 50 किलोमीटर, और इसी ट्रोपोस्फीयर में 15 से 35 किलोमीटर के बीच में ओजोनोस्फीयर आता है। स्ट्रेटोस्फीयर जो है वो ओजोन लेयर को भी कंटेन करता है जो हमने बिगनिंग में कीवर्ड में एक्सप्लेन किया था, और यूवी रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, दैट प्रोटेक्ट्स लाइफ ऑन अर्थ। अब ट्रोपोस्फीयर पोल्स के पास 30 किलोमीटर होता है और इसी में ट्रोपोस्फीयरिक जेट स्ट्रीम्स भी ट्रेवल करती हैं जिससे वेदर फेनोमेना चेंज होता है। फिर उसके बाद हमारा आता है मेसोस्फीयर। मेसोस्फीयर जो है, मेसोस्फीयर में जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है वैसे वैसे टेम्परेचर घटता जाता है, अप टू 100 डिग्री सेल्सियस माइनस 100 डिग्री सेल्सियस तक इसमें चला जाता है टेम्परेचर, और जबकि हाइट सिर्फ 80 किलोमीटर ही रहेगी। अब जो है लोएस्ट टेम्परेचर है मेसोपॉज, और ये जैसे क्योंकि टेम्परेचर घटता जा रहा है तो एक ऐसा टाइम आएगा जब बिल्कुल लोएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएगा, और ये जो है मेसोपॉज ही जहां पे होता है वहां पे पूरे एटमॉस्फेयर का सबसे कोल्डेस्ट पार्ट लोकेशन होती है उसकी। और मेसोस्फीयर में ही स्ट्रॉन्ग जोनल विंड्स होती हैं, प्लैनेटरी वेव्स होते हैं, ग्रेविटी वेव्स होते हैं, एटमॉस्फेयरिक टाइड्स ऑकर करते हैं, और ये स्ट्रेटोस्फीयर के ऊपर आता है। अगर आपने ये डायग्राम समझ लिया तो आपको ये जो भी लेयर्स की हम बात कर रहे हैं वो बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा, तो ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। फिर मेसोस्फीयर के बाद आता है थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर में हमेशा ही सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन ऑफ शॉर्ट वेव रेडिएशन, दैट मीन्स जो भी सोलर रेडिएशन आती है उसमें बहुत सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन होता है थर्मोस्फीयर में। इसके एग्जांपल्स हम लेते हैं एक्स रेज बाई नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, एंड इसी में कॉज इनका आयोनाइजेशन भी होता है। अब थर्मोस्फीयर के दो पार्ट होते हैं, एक लोअर पार्ट होता है एक अपर पार्ट होता है। थर्मोस्फीयर के बाद जो एक्सोस्फीयर की बात हम कह रहे थे वो अपर पार्ट में होता है, और एक्सोस्फीयर में जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, लेकिन जो लोअर पार्ट है थर्मोस्फीयर का उसको हम आयोनोस्फीयर कहते हैं क्योंकि यहाँ आयोनाइजेशन होता है, इसमें बहुत हाई कंसंट्रेशन ऑफ आयोन्स होते हैं। अब इसमें भी हम दो पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हैं आयोनोस्फीयर को, लोअर आयोनोस्फीयर एंड अपर आयोनोस्फीयर। लोअर आयोनोस्फीयर में जो है वो ग्रेटर आयन कंसंट्रेशन होता है, जबकि अपर आयोनोस्फीयर में लोअर आयन कंसंट्रेशन होता है। अब लोअर आयोनोस्फीयर डिसअपीयर्स ड्यूरिंग नाइट, वेयर एज अपर
आयनोस्फीयर डू नॉट डिसअपियर, क्योंकि वहाँ आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है इसीलिए। अब हम कंक्लूजन में क्या कह सकते हैं कि द लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर हैव डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसा कि हमने देखा, और डिफरेंट लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर हैव देयर ओन सिग्निफिकेंस, मतलब सारे लेयर्स का अपना अलग अलग रोल है, सारे लेयर्स में अलग अलग, कहीं बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है, कोई ओजोन डिप्लीशन को प्रोटेक्ट करता है, कहीं ओजोन लेयर लाई करती हैं, कहीं जेट स्ट्रीम्स ट्रेवल करती हैं, स्ट्रेटोस्फेरिक जेट स्ट्रीम, कहीं सुपरसोनिक जो भी होते हैं वो ट्रैवल करती है, फिर कहीं सैटेलाइट्स ट्रैवल करती हैं। अब ये एटमॉस्फेयर जो है वो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन, अगर हम किसी भी चीज़ को खुला छोड़ देंगे तो वो तो कहीं भी घूम सकता है, तो एटमॉस्फेयर कैसे रुका रहता है? एटमॉस्फेयर जो हमारी अर्थ का जो भी ग्रेविटेशनल पुल की जो पावर है, जो फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स, वही इस एटमॉस्फेयर को रोके रहता है। ऊपर से जो कवरिंग है वो अर्थ के अंदर से जो ग्रेविटेशनल फोर्स आ रहे हैं उसको वो रोके रहता है। एटमॉस्फेयर के जो मेन जो तीन चार एलिमेंट्स हैं वो है टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, प्रेशर, विंड, क्लाउड एंड प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन बहुत सारे फॉर्म में होता है, लाइक हेज होता है, स्टॉर्म होता है, हेल होता है, फिर उसके बाद रेन होता है, और ये सब ह्यूमन लाइफ को इन्फ्लुएंस करते हैं जो जो अर्थ पे रहते हैं, या लिविंग बींग्स को भी करते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स को भी करते हैं। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चंस क्या है इसमें। तो इस चैप्टर में बीच में एक क्वेश्चन था, कैन यू इमेजिन व्हाट विल हैपन टू अस इन अब्सेंस ऑफ ओजोन इन एटमॉस्फेयर, अगर ओजोन एटमॉस्फेयर से हट जाए तो फिर क्या होगा? तो उसके बाद जो भी यूवी रेडिएशंस आ रही है सन की वो डायरेक्टली अर्थ पे आएंगी, और फिर उसके बाद जो भी एनिमल्स रहते हैं उनको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेंगी, उनमें डिजीजेज हो सकते हैं, स्किन कैंसर हो सकते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, उनकी स्किन जल सकती है, स्किन पे बहुत सारे स्पॉट्स हो सकते हैं, तो ये एब्सेंस ऑफ ओजोन में इतना सारा हार्म हो सकता है। और जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स या ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं वही ओजोन लेयर डिप्लीशन में भी रोल प्ले करती हैं। फिर उसके बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, कौन सा सबसे ज़्यादा मेजर पोर्शन है, विच ऑफ द फॉलोइंग गैसेस कंस्टिट्यूट द मेजर पोर्शन ऑफ एटमॉस्फेयर, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड। तो हमने देखा था नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा है, 78, अब 100 में 78 है, तो वही ऑब्वियस सी बात है, वही सबसे ज़्यादा होगा। फिर उसके बाद सेकेंड MCQ है, एटमॉस्फेयरिक लेयर इम्पॉर्टेंट फॉर ह्यूमन बींग इज़, कौन सा सबसे ज़्यादा, अभी हमने बात की थी बायोलॉजिकल एक्टिविटी सबसे ज़्यादा, और ह्यूमन जो है वो बायोलॉजिकल एनिमल है, तो इसीलिए ट्रोपोस्फेयर हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा, क्योंकि हम रहते भी ट्रोपोस्फेयर में ही हैं, और जितने भी वेदर फेनोमेना होते हैं वो भी ट्रोपोस्फेयर में ही होते हैं। फिर उसके बाद है सी सॉल्ट, पॉलन, एस, स्मोक, फाइन सॉल, दीज आर ऑल एसोसिएटेड, हमने एरोसोल्स की बात की थी, तो ये सारे जो हैं वो डस्ट पार्टिकल्स हैं, तो एरोसोल्स में ही आएंगे ये। वाटर वेपर हो नहीं सकता क्योंकि वाटर वेपर का अलग कैटेगरी था, मेटेरियल्स तो ऊपर से आते हैं, अर्थ के एटमॉस्फेयर में होते नहीं हैं। फिर गैसेस जो हैं, लेकिन गैसेस अपना अलग है, लाइक नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये स्मोक वगैरह, फाइन सॉइल, सी सॉल्ट, ये डस्ट पार्टिकल्स में ही आएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट MCQ, ऑक्सीजन गैस इज नेग्लिजिबल क्वांटिटी एट द हाइट ऑफ एटमॉस्फेयर, इसमें हमने देखा था जैसे जैसे हमारी हाइट बढ़ती जा रही है ऑक्सीजन टेम्परेचर भी बढ़ता जाता है और ऑक्सीजन वैसे वैसे कम होता जाता है, तो 120 किलोमीटर की हाइट पे ऑक्सीजन की क्वांटिटी बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाएगी। फिर नेक्स्ट MCQ है, विच ऑफ द फॉलोइंग गैसेस इज ट्रांसपेरेंट टू इनकमिंग सोलर रेडिएशन एंड ओपैक टू आउटगोइंग टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। यहाँ पे हमने बात की थी लाइक ये जो फोर्थ पॉइंट है कार्बन डाइऑक्साइड, वहाँ पे हमने लिखा है ट्रांसपेरेंट टू इनकमिंग सोलर रेडिएशन को वो ट्रांसपेरेंटली पास आउट कर जाता है, और टेरेस्ट्रियल रेडिएशन जो जाती है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, तो उसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड ही होगा। फिर हमारे शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस आते हैं, इसके बाद हमारे लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चन है। फिर हम पहला क्वेश्चन है, व्हाट डू यू मीन बाय एटमॉस्फेयर, अब तो ये इजी हो गया, एटमॉस्फेयर इज ए लेयर और ब्लैंकेट ऑफ एयर दैट्स अराउंड द अर्थ, सिंपल वर्ड्स में। फिर उसके बाद एलिमेंट्स ऑफ वेदर एंड क्लाइमेट हमने बताया था, ह्यूमिडिटी है, टेम्परेचर है, ये सब जो है वो एलिमेंट्स हैं, और वही लॉन्ग टर्म में मैक्सिमम मिनिमम के एवरेज के टर्म में देखते हैं तो वो क्लाइमेट में देखते हैं। फिर डिस्क्राइब द कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर, कंपोजिशन हमने देखा था उसमें प्राइमरी है, सेकेंडरी है और वेरिएबल है, उसी को हमें एक्सप्लेन करना है।
फिर वाई इज ट्रोपोस्फेयर द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ ऑल द एटमोसफियर, क्योंकि क्यों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रोपोस्फेयर, क्योंकि यहाँ पे सारी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज, सारे एनिमल्स लिविंग बींग्स रहते हैं, सारे प्लांट्स हैं, इसी में सारे केमिकल और बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं जिससे लाइफ सस्टेन करती है, इसीलिए। और सारी लेयर्स पे हम जाके अगर थर्मोस्फेयर पे रहना चाहें, स्ट्रेटोस्फेयर पे रहना चाहें, तो वहाँ लाइफ पॉसिबल नहीं है, वहाँ ह्यूमन लाइफ सस्टेन नहीं कर सकती, इसीलिए ट्रोपोस्फेयर हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चन आते हैं, कंपोजिशन, वहाँ पे अगर हमने जो भी प्राइमरी सेकेंडरी और वेरिएबल कंपोजिशन देखा तो उसको हम वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। सेम क्वेश्चन जो यहाँ पे हमने 30 वर्ड्स में आंसर किया था, यहाँ पे हम सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे, फिर वो पाई चार्ट बनाएंगे, तो ये 150 वर्ड्स में ये लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आ जाएगा। फिर उसके बाद ड्राई सुटेबल डायग्राम फॉर द स्ट्रक्चर ऑफ एटमोसफेयर एंड लेबल इट एंड डिस्क्राइब इट, जो हमने पीछे डायग्राम की बात की थी, इस वाले डायग्राम को जो हमने दिखाया था, वही डायग्राम हमें यहाँ पर बनाना है, जिसको मैंने आपको एम्फेसाइज किया था कि ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये है कंपोजिशन ऑफ एटमोसफियर, यही डायग्राम हमें बनाना है, इसको लेबल करना है और इसके सारे लेयर्स को एक्सप्लेन करना है जो कि यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेजोस्फेयर, फिर थर्मोस्फेयर, फिर उसके बाद एक्सोस्फेयर जो अपर पार्ट ऑफ थर्मोस्फेयर। दैट्स ऑल इन दिस लेक्चर, यू कैन आस्क योर डाउट्स इन द कॉमेंट सेक्शन और यू कैन ऑल्सो मेल मी एट smiling06vishal@gmail.com। See you in the next video. Till then, keep smiling, keep learning. Bye bye.